हेलो जेम्स, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू टॉपिक दैट इज नेगेटिव सेंटेंसेस. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. एट फर्स्ट वी शुड नो व्हाट इज सेंटेंस. देन एज वी हैव ऑलरेडी स्टडीड, अ सेंटेंस इज अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट गिव्स कंप्लीट सेंस. ओके, नाउ सी चिल्ड्रन, इन द प्रीवियस चैप्टर यू हैव स्टडीड देयर आर फाइव काइंड्स ऑफ सेंटेंसेस. If I'm talking about kinds of sentences, then you will say five. And if I'm telling types of sentences, then there will be two, affirmative and negative. First one is your affirmative sentence or positive sentence, and the second one is your negative sentence. Affirmative sentence is also called as yes type sentence. Okay, because the answer which will come from this sentence, that will be in yes, and the answer which comes from negative sentence, that will be your negative. It means that will be in no. That's why it is called no type sentence. So at first we should know what is affirmative sentence. The sentence which affirms and makes its statements in positive terms. It tells us that something is true or valid. It is also called as positive sentence. That type of sentence which affirms and that makes its statements in positive way. Okay, and that will give answer in a positive way. Then that will be your affirmative sentence and that will be true. For example, if I'm telling Sana is tall, it means she is tall. Isn't it? If I'm telling Sana is not tall, then it will become what? Negative. So one more thing you have to keep in your mind, that affirmative sentence is also called as positive sentence. Got it? Now our main topic is negative sentence. Our main purpose is we have to study negative sentence. Then come to the second one, negative sentence. The sentence which has negative words like no and not in them is called negative sentence. It tells us that something is not true or it denies something. That type of sentence which are having no and not the words, matlab ki aise sentence jinke paas kya ho, jinke andar ho no or not, ye do words lage ho, then that will be your negative. Fine. Aur ye hame kya kehte hain, ye hame batate hain ki that something is not true, matlab wo sahi nahi hai. एंड दे डिनाई ऑल्सो, मतलब कि ये सेंटेंस जो है वो किसी चीज़ को होने से इनकार कर देते हैं. सपोज इन द फर्स्ट वन आई सेड सना इज टॉल, एंड देन आई सेड दैट इफ आई विल मेक इट नेगेटिव देन वी विल से सना इज नॉट टॉल. देन सी चिल्ड्रन, सना इज नॉट टॉल आई हैव रिटन हियर. इट मीन्स वॉट, जो सना पहले बोला गया था कि सना लंबी है, शी इज टॉल, बट दूसरे बारे में बोला जा रहा नहीं, ये गलत है. उसको गलत करने के लिए मुझे क्या यूज़ करना पड़ रहा है, नॉट. देन वी विल ऐड हियर नॉट. तो ये क्या बन गया, सना इज नॉट टॉल, मतलब कि ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया आपके. ये डिनाई कर रहा है कि हाँ, डिनाई करना मतलब क्या, इनकार करना कि सना इज टॉल नहीं, वो मुझे इनकार करना है कि नहीं, सना जो है वो लंबी नहीं है. तो हम क्या यूज़ करेंगे, उसमें नॉट को लगा देंगे, ठीक है, नॉट ऐड कर देंगे. तो आपको समझ आ गई होगी, वैसे सेंटेंस जिसमें दो तरह के वर्ड्स होते हैं नो और नॉट, वो आपके नेगेटिव सेंटेंस कहलाएंगे. और ये क्या करते हैं, ये किसी भी चीज़ को वो बताते हैं कि ये सही नहीं है और ये डिनाई करते हैं. फाइन. सी एग्जांपल्स इन अफर्मेटिव सेंटेंस, दे हैव कम एंड इट्स नेगेटिव विल बी दे हैव नॉट कम. ओके, आई हैव एडेड नॉट हियर, then it has become they have not come. Again see, I am feeling well, मैं अच्छा feel कर रही हूँ, but negative बनाना हो तो we will add not. यहाँ हमने क्या add कर दिया है, not. Then I am not feeling well, ये हमारा क्या हो गया, negative sentence. Now come, how to make any sentence negative, कैसे किसी sentence को negative बना सकते हो आप. Then see, there are some rules. Then first one is your by adding no after the helping verb. It means what?
आप नो लगा कर हेल्पिंग वर्ब के बाद आप इसे नेगेटिव बना सकते हो. नाउ चिल्ड्रन, द फर्स्ट क्वेश्चन अराइजेस दैट व्हाट इज हेल्पिंग वर्ब. देन द हेल्पिंग वर्ब इज द वर्ब दैट हेल्प्स मेन वर्ब. नाउ अगेन देर इज अ क्वेश्चन, व्हाट इज मेन वर्ब. देन मेन वर्ब्स आर दोज वर्ब्स दैट आर एक्शन वर्ड्स. मतलब मेन वर्ब्स आर द एक्शन वर्ड्स. इन अदर वे यू कैन से एक्शन वर्ड्स और डूइंग वर्ड्स आर मेन वर्ब्स, सच एज डांसिंग, सिटिंग, स्टैंड, स्टैंडिंग. दीज आर एक्शन वर्ड्स एंड दे आर मेन वर्ब. ओके, और हेल्पिंग वर्ब कौन हो गए? फॉर एग्जाम्पल इज, आर, एम, विल, शैल, हैज, हैव, हैड, वाज, वर, ये सारे आपके हो गए हेल्पिंग वर्ब. और ये किसको हेल्प करते हैं? मेन वर्ब को. ठीक है, जो हेल्पिंग वर्ब है वो हेल्प करते हैं मेन वर्ब को. और जब हम नो लगाते हैं तो वो कब लगाते हैं? देन वी यूज दैट आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब. मतलब कि इज, आर, एम, वाज, वर, व्हाटएवर आर देयर, देन वी ऐड नो आफ्टर देम. फाइन. नाउ बाय एडिंग नॉट आफ्टर द हेल्पिंग वर्ब. और एक और क्या है कि यू कैन ऐड नॉट टू मेक इट नेगेटिव. वन मोर इज देयर, यू कैन ऐड नॉट. आप हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट भी लगा सकते हो. देन दैट विल बिकम योर नेगेटिव सेंटेंस. नाउ देयर इज अ नोट, मेनली नो इज एडेड बिफोर अ नाउन एंड नॉट इज एडेड बिफोर अ वर्ब. से चिल्ड्रन, जो हमारा नो है वो मेनली मतलब कि मोस्टली कब यूज होता है? नाउन के पहले. आई विल गिव यू एग्जाम्पल ऑल्सो. एंड नॉट जो यूज होता है वो बिफोर अ वर्ब. ओके, गॉट इट? फॉर एग्जाम्पल इफ आई से आई हैव नो मनी, देन मनी इज वॉट? दिस इज योर नाउन एंड नो इज यूज बिफोर मनी. इट मीन्स नो इज यूज बिफोर नाउन. ओके, सेकेंड एग्जाम्पल आई विल गिव यू दैट शी हैज नॉट कम्प्लीटेड हर वर्क. देन नॉट कम्प्लीटेड, कम्प्लीटेड इज वॉट? इज दिस वर्ब और नाउन? देन दिस इज योर वर्ब बिकॉज इट दिस इज एक्शन वर्ड. एंड नॉट इज यूज बिफोर कम्प्लीटेड, इट मीन्स नॉट इज यूज बिफोर वर्ब. तो ये समझ में आ गई आपको? आई होप यू वुड हैव अंडरस्टूड इट. नाउ कम सम सी सम एग्जाम्पल्स. फर्स्ट वन इज योर गिवन इन असर्टिव सेंटेंस. इट वॉज फॉगी यस्टरडे. देन इफ आई विल हैव टू मेक इट नेगेटिव, देन वाट आई विल डू? आई विल एड नॉट. इट मीन्स देखो आप यहाँ, इट वॉज नॉट फॉगी यस्टरडे. इफ आई हैव एडेड नॉट हेयर देन इट हैज़ बिकम नेगेटिव. एंड वन मोर थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड चिल्ड्रेन, दैट ये शॉर्ट फॉर्म ऑफ वॉज नॉट इज वॉजेंट. एंड दिस वन यू हैव स्टडी इन योर प्रीवियस क्लास, दैट शॉर्ट फॉर्म्स इन द ग्रामर बुक. शॉर्ट फॉर्म ऑफ इज नॉट इज इजेंट, वॉज नॉट वॉजेंट, हैज़ नॉट हैजेंट, कैन नॉट कैंट, देन दिज आर शॉर्ट फॉर्म्स. ओके, तो वॉज नॉट का शॉर्ट फॉर्म क्या हुआ? वॉजेंट. देन यू कैन राइट इन दिस वे ऑल्सो, इट वॉजेंट फॉगी यस्टरडे. नाउ असर्टिव सेंटेंस, वन मोर एग्जाम्पल इज देयर. राइमा कैन रीड इट. देन इफ आई हैव टू मेक इट नेगेटिव, देन आई विल राइट राइमा कैन नॉट रीड इट और राइमा कांट रीड इट. ठीक है, दे बोथ आर सेम. राइमा कैन नॉट रीड इट एंड राइमा कांट रीड इट, ये दोनों सेम है. नाउ सी सम मोर एग्जाम्पल्स. थर्ड वन, अफर्मेटिव में अगर हम बोलते हैं ही हैज़ मनी. अफर्मेटिव में अगर बोला जाए ही हैज़ मनी, देन इट्स नेगेटिव विल बी ही हैज़ नो मनी. यहाँ मैंने नॉट नहीं यूज़ किया. व्हाई? बिकॉज मनी इज़ योर नाउन नॉट वर्ब. और जो अगर वर्ब होता है तो उसके पहले हम वी यूज़ नॉट. एंड इफ देयर बी नाउन देन वी विल यूज़ नो. दैट्स वाई वी हैव एडेड हेयर नो इंस्टेड ऑफ नॉट. ओके, नाउ फोर्थ वन, शी रीड्स अ बुक. इन अफर्मेटिव सेंटेंस शी रीड्स अ बुक, बट इट्स नेगेटिव इज शी डजेंट रीड अ बुक. अफर्मेटिव में क्या है? वो बुक पढ़ती है, किताब पढ़ती है. बट इसका नेगेटिव बनाना है तो वो नहीं पढ़ती है, मतलब वो बुक नहीं पढ़ती है. गॉट इट? हाँ, वन मोर थिंग इज देयर. आप बोलोगे कि मैम ऐसे नहीं लिख सकते, शी नॉट रीड्स अ बुक.
बट नो चिल्ड्रेन इन टेंस द टॉपिक टेंस यू हैव स्टडीड हाउ टू मेक इट नेगेटिव यू विल स्टडी इन योर नेक्स्ट क्लासेस देन यहाँ जो रीड्स है दिस इज इन योर सिंपल प्रेजेंट टेंस दैट्स वाई ये रीड कर हमने रीड कर दिया एंड देन इसमें डज लगाया एंड आफ्टर डज वी विल यूज वी विल ऐड नॉट इन शॉर्ट फॉर्म इट हैज़ बिकम डजेंट ओके डज नॉट को हमने शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखा है डजेंट नाउ सी इम्पेरेटिव सेंटेंस का अफर्मेटिव बनाना हो तो कैसे बनाओगे आप गो देयर वहाँ जाओ बट इफ़ यू हैव टू मेक इट नेगेटिव देन डोंट गो देयर वहाँ नहीं जाओ ओके सिक्स्थ वन इंट्रोगेटिव सेंटेंस अफर्मेटिव ऑफ इंट्रोगेटिव सेंटेंस इज़ ही गुड क्या वो अच्छा है देन इट्स नेगेटिव विल बी इज ही नॉट गुड क्या वो अच्छा नहीं है हैव यू अंडरस्टूड ऑल दिस एग्जाम्पल्स सो दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड वन मोर थिंग आई वुड लाइक टू टेल यू दैट नेगेटिव मीन्स वॉट इट विल गिव यू सेंस नहीं इन हिंदी ये नहीं का सेंस देगा अफर्मेटिव हाँ ऐसा है बट इन हिंदी इट विल गिव द सेंस नहीं ऐसा नहीं है मतलब ये डिनाई करेगा आपको उस चीज़ को फॉल्स बताएगा गॉट इट नॉट ट्रू इट मीन्स फॉल्स है वो नाउ दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड थैंक यू एंड हैव अ लवली डे अहेड थैंक यू